बहुरी बंदी खल गन सती भाए, जे बिनु काज दाहिन हु पाए। पर हित हानि लाभ जिन्हें करे, उजरे हरस विषाद बसेरे। अब मैं सच्चे भावों से दुष्टों को प्रणाम करता हूँ, जो बिना ही प्रयोजन अपना हित करने वाले के भी प्रतिकूल आचरण करते हैं। दूसरों के हित की हानि ही जिनकी दृष्टि में लाभ है, जिनको दूसरों के उजड़ने में हर्ष और बसने में विषाद होता है। हरिहर जस राकेश राहु से, पर अकाज भट सहज सहस बाहु से। जे पर दोष लखहिम सह साखी, पर हित द्रुत जिन्हें के मन माखी। जो हरि और हर के यश रूपी पूर्णिमा के चंद्रमा के लिए राहु के समान है, अर्थात जहाँ कहीं भगवान विष्णु या शंकर के यश का वर्णन होता है, उसी में वे बाधा देते हैं। और दूसरों की बुराई करने में सहस्त्रबाहु के समान वीर है, जो दूसरों के दोषों को हजारों आँखों से देखते हैं और दूसरों के हित रूपी घी के लिए जिनका मन मक्खी के समान है, अर्थात जिस प्रकार मक्खी घी में गिरकर उसे खराब कर देती है और स्वयं भी मर जाती है, उसी प्रकार दुष्ट लोग दूसरों के बने बनाए काम को अपनी हानि करके भी बिगाड़ देते हैं। तेज कृषानुरोष मही शेषा, अद अवगुण धनी धन धनी धनेसा। उदय केत सम हित सब ही के, शुभं करण सम सोवत नीके। जो तेज दूसरों को जलाने वाले ताप में अग्नि और क्रोध में यमराज के समान है, पाप और अवगुणी रूपी में धन में कुबेर के समान धनी है। जिनकी बढ़ती सभी के हित का नाश करने के लिए केतु पुच्छल तारे के समान है, और जिनके कुंभकर्ण की तरह सोते रहने में ही भलाई है। पर कजाहू लगी तनु परि हरिहिम, जिम हिम उपल कृषि दल गरहिम। बंदेव खल जस शेष सरोसा, सहस बदन बर नई पर दोसा। जैसे ओले खेती का नाश करके आप भी गल जाते हैं, वैसे ही मैं दूसरों का काम बिगाड़ने के लिए अपना शरीर तक छोड़ देते हैं। मैं दुष्टों को हजार मुख वाले शेष जी के समान समझकर प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों का हजार मुखों से बड़े रोष के साथ वर्णन करते हैं। पुनि प्रणव पृथु राज समाना, पर अद सुनई सहस दस काना। बहुरी सब्र सम बिन बहु तेहि, संतन सुरीनिक हित जेहि। पुनः उनको राजा पृथु, जिन्होंने भगवान का यश सुनने के लिए 10,000 कान मांगे थे, के समान जानकर प्रणाम करता हूँ, जो 10,000 कोनों से दूसरों के पापों को सुनते हैं। फिर इंद्र के समान मानकर उनकी विनय करता हूँ, जिनको सुरा नीकी और हितकारी मालूम देती है। इंद्र के लिए भी सुरा निक अर्थात देवताओं की सेना हितकारी है। बचन वज्र जही सदा प्यारा, सहस नयन पर दोष निहारा। जिनको कठोर वचन रूपी वज्र सदा प्यारा लगता है, वो जो हजार आँखों से दूसरों के दोषों को देखते हैं। उदासीन अरिमित हित सुनत, जरहिम खल रीति। जान पानी गुण जोरी जन बिनती, करई प्रीति। दुष्टों की यह रीति है कि वे उदासीन शत्रु और मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करता है। मैं अपनी दिशि किन्हे निहोरा, तिन्ह निज ओरन लाउब मोरा। बायस पलियहिम अति अनुरागा, होहिम निरा मिस कबू की कागा। मैं अपने ओर से विनती की है, परंतु वे अपनी ओर से कहीं नहीं चूकेंगे। कौओं की बड़े प्रेम से पालिए, परंतु ये क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं। बंदऊ संत असज्जन चरना, दुख प्रभ उभय बीच कछु बरना। बिछुरत एक प्राण हरि लेही, मिलत एक
दुख दारुण देही। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं, परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत जो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं, अर्थात संतों का बिछुड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतों का मिलना। उपजहिम एक संग जग माही, जलज झोंक जिब गुण मिल गाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जलधि अगाधु। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और झोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु झोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला और असाधु मदिरा के समान मोह प्रमाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। बल अनबल निज निज करतूति, लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधाकर सुरसी साधु, गरल अनल कलिमल सरी व्याधु। गुण अवगुण जागत सब कोई, जो जही भाव निकहेति सोई। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगाजी और साधु एवं विष अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्म नाशा और हिंसा करने वाला व्याध, इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। भलो भलाई पे लहिय लहिय नीचा इचि नीचू। सुधा सरा हिय अमरताह, गरल सरा हिय नीचू। भला भला ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मारने में। खल अद अगुण साधु गुण गाहा, उभय अपार उदित अवगाहा। तही जे कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्यागन बिछु पहचाने। दुष्टों के पापों और अवगुणों की और साधु के गुणों की गाथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र हैं। इससे से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। बलो पोच सब विधि उपजाए, गनि गुण दोष वेद बिल गाए। कहहिम वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंचु गुण अवगुण गाना। भले बुरे सभी ब्राह्मण के पैदा किए हुए, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देव ऊंच अरु नीचू, अमीय सुजीवन माहुर नीचू। माया ब्रह्म जीव जगदीसा, लंछि अलंछि रंकर अवनीसा। काशी मग सुरसरी कर्मनासा, मरु मारव महिदेव गवासा। सरग नरग अनुराग विरागा, निगमागम गुण दोष विभागा। दुख सुख पाप पुण्य दिन राता, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देवता ऊंच नीच अमृत विष, सुजीवन मृत्यु माया ब्रह्म जीव ईश्वर। संपत्ति दरिद्रता रंक राजा, काशी मगध गंगा कर्मनाश मारवाड़ मालवा। ब्राह्मण कसाई स्वर्ग नरक अनुराग वैराग्य, ये सभी पदार्थ ब्राह्मण की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। जड़ चेतन गुण दोषमय, विश्व किन्हे करतार। संत हंस गुण गह हिम, मय परिहर बरी विकार।
विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोषमय रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब देई विदाता, तज तजी दोष गुण ही मनुराता। काल स्वभाव कर्म बरी आई, भले प्रकृति बस चुकई भलाई। विधाता जब इस प्रकार का हंस सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरुक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारी हरिजन जिम लेही, दलि दुख दोष विमल जसु देही। खलऊ करहिम बल पाई सुसंगु, मिटई न मलही सुबाऊ अभंगु। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल कर यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लखी सुबेस जग बंचौ जेऊ, बेस प्रपात पुजिहिम तेऊ। उग्रहिम अंत न होई निबाहु, पोल नेम जिबे रावण राहु। जो ठग है उन्हें भी अच्छा, साधु का सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चोड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभता, जैसे कालनेमी रावण और राहु का हाल हुआ। किए कुबेसु साधु सन मानु, जिम जग जामवंत हनुमानु। हानि कुसंग सुसंगति, लाहु लोकहु वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़ेऊ रज पवन प्रसंगा, कीच हिम मिलई नीच जल संगा। साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमिर हिम राम देही गनि गारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीचे की ओर बहने वाले जल के संग कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियाँ देते हैं। दुम कुसंगति कार्य होई, लिखु पुराण मंजू मसी होई। सोई जल अनल अनील संगाता, होई जलद जग जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं कालिक कहलाता है, वही धुआं सुंदर शाही होकर पुराण लिखने के काम में आता है और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग में बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह बेसज जल पवन पट पाई, कुजोग सुजोग होहिम कुबुस्त सुबस्त लखहिम सुलज लोग। ग्रह औषधि जल वायु और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम पाख देहु, नाम भेद विधि किन्ही। शशि शोषक पोषक समुझी, जन जस अपजस दिनही। महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया है। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को उनका घटाने वाला समझकर
जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया है। जड़ चेतन जग जीवन जत सकल राममय जानी, बंदव सबके पदल कमल सदा जोरी जुग पानी। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव है, सबको राममय जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देव दनुज नर नाग खत प्रेत पितर गंधर्व, बंदव किन्नर रज नीचर कृपा करऊ सब अब सर्व। देवता दैत्य मनुष्य नाग पक्षी प्रेत पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 जाति जीव जल फल नभबासी, सिय राममय सब जग जानी, करो प्रणाम जोरी जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वेदन अंडज उद्भिज जरायुज जीव जल पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को श्री राममय जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। जानी कृपा कर किंकर मोहू, सब मिले ही करहु छाड़ी छहु जोहू। निज बुद्धि बल भरोसा मोहिता नाही, ताते बिनऊ करऊ सब पाही। मुझको अपना दास जानकर कृपा की, खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। करऊ चरऊ रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोरी चरित अव गाहा। सुजन अकऊ अंग उपाऊ, मनमति रंक मोरऊ राहु। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करता चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री रामचंद्र जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल है, किंतु मनोरथ राजा है। मति अति नीच ऊंची रुचि आछी, चरियो अमीय जग जुरई न छाछी। छमी हही सज्जन मोरी डिढाई, सुनी हहिम बाल बचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीच है और चाहे बड़ी ऊंची है, चाहे तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं है। सज्जन मेरी डिडाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मन जानकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जो बालक कहे तोतरी बाता, सुनन नहीं मुदित मन पीतु अरु माता। हसी हुम हहिम कुर कुटिल कुबिचारी, जे पर दूषण भूषण नारी। जे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं। निज कबित के ही लागन नीका, सरस हो अथवा अति फीका। जे नर बनित सुनत हर साई, तेबर पुरुष बहुत जग नाही। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसी अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनते हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं है। जग बहु नर सर सरी सम भाई, जय निज बाड़ी बढ़त ही जल पाई। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देखी पूर बिदु बाढ़ई जोई। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपने ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा कोई एक विरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। भाग छोट अभिलाषु बड़ करेऊ एक विश्वास, पेहिम सुख सुनि सुजन सब खल करे हिम उपहास। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। खल परिहास होई हित मोरा, काक कहिम कलकंठ कटोरा। हंस ही बक दादुर चात कही, हंस ही मलिन खल विमल बत कही। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयले
को कोवे तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बुगले हंस को और मेंढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। काबिल रसिक ने राम पद नेहू, तिन्ह कहे सुखद हास रसेऊ, भाषा बनित बोरी मति मोरी, हसीबे जोग जस हंसे नहीं खोरी। जो ने कविता के रसिक है और ने जिनका राम श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए ही यह कविता सुखद हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि बोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है। हंसने से उन्हें कोई दोष नहीं। प्रभु पद प्रीति ने सामू जी नीकी, तन्ह ही कथा सुनी लागी न फीकी। हरिहर पद रति मति न उतरत की, तिन्ह कहूँ मधुर कथा रघुबर की। राम भक्ति भूषित जय जानी, सुन हिम सुजन सराही सुबानी। कभी न हो नहीं बचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्या दीनु। सज्जन गण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं तो कवि हूँ, न वाक्य रचना में ही कुशल हूँ। मैं तो बस कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ। आखर अर्थ अलंकृति नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव वेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण विविध प्रकारा। नाना प्रकार के अक्षर अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भावों और रसों के अपार भेद और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं। कवित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूँ लिखी कागज कोरे। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है। यह मैं कोरे कागज पर लिखकर सत्य कहता हूँ। बनित मोरी सब गुण रहित विश्व विदित गुण एक, सो विचारी सुनहिम सुमित जिन्हें के विमल विवेक। मेरी रचना सब गुणों से रहित है, इसमें बस जगत प्रसिद्ध एक गुण है, उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनके निर्मल ज्ञान है उनको सुनेंगे। यही मह रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुति सारा। मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जही जपत पुजारी। इनमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है जो अत्यंत पवित्र है, वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाला है, जिसे पार्वती जी सहित भगवान शिव जी सदा जपा करते हैं। बनित विचित्र सुकवि करत जोऊ, राम नाम बिनु सोह न सोऊ। बिदु बदनी सब भांति सवारी, सोहन बसन बिना बर नारी। जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है, वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती। सब गुण रहित कुकबी कृतबानी, राम नाम जस अंकित जानी। सादर कहहिम सुनहिम सुध बात ताही, मधुकर सरिस संत गुणग्राही। इसके विपरीत कुकुविकी रची हुई सब गुणों से रहित कविता को भी राम के नाम एवं यश से अंकित जानकर बुद्धिमान लोग आदर पूर्वक कहते और सुनते हैं, क्योंकि संत जन बोरे की भांति गुण ही को ग्रहण करने वाले होते हैं। यद्यपि कवित रस एकौ नाही, राम प्रताप प्रकट एहि माही। सोई भरोस मोर मन आवा, केहिम न सुसंग बड़प्पन पावा। यद्यपि मेरी इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, तथापि इसमें श्री राम जी का प्रताप प्रकट है। मेरे मन में यही एक भरोसा है, भले संग से भला किसने बड़प्पन नहीं पाया। दुमऊ तजई सहज करु आई, अगरु प्रसंग सुगंध बसाई।
अदित भेदस वस्तु बलि बरणी राम कथा जग मंगल करणी। धुआं भी अगर के संग से सुगंधित होकर अपने स्वाभाविक कड़वेपन को छोड़ देता है। मेरी कविता अवश्य बद्दी है, परंतु इसमें जगत का कल्याण करने वाली राम कथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया गया है। इससे यह भी अच्छी ही समझी जाएगी। मंगल करणी कलिमल हरणी तुलसी कथा रघुनाथ की। गति कुरु कपिला सरित की जो सरित पावन पात की। प्रभु सूजस संगति बलिति बलि होई सुजन मन भवानी। भव अंग भूति मसान की सुमिरत सुहावनी पावनी। तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रघुनाथ जी कथा कल्याण करने वाली और कलयुग के पापों को हरने वाली है। मेरी इस बद्दी कविता रूपी नदी की चाल कभी पवित्र जल वाली नदी की चाल की भांति टेढ़ी है। प्रभु श्री रघुनाथ जी के सुंदर यश के संग से यह कविता सुंदर तथा सज्जनों के मन को भाने वाली है हो जाएगी। शमशान की अपवित्र राख भी श्री महादेव जी के अंग के संग से सुहावनी लगती है और स्मरण करते ही पवित्र करने वाली होती है। प्रिय लागी ही अति सब ही मम विनती राम जस संग दारू विचारू के करे कोई बंदीय मलय प्रसंग। श्री राम जी के यश के संग से मेरी कविता सभी को अत्यंत प्रिय लगेगी। जैसे मलय पर्वत के संग से काष्ठ मात्र चंदन बनकर वंदनीय हो जाता है, फिर क्या कोई कंठ का विचार करता है। श्याम सुरभि पय विशद अति गुणद करहिम सब पान गिरा ग्राम्य सिय राम जस गावहिम सुनहिम सुजान। श्यामा गोकाली होने पर भी उसका दूध उज्जवल और बहुत गुणकारी होता है, यही समझकर सब लोग उसे पीते हैं। इसी तरह गवारू भाषा में होने पर भी श्री सीताराम जी के यश को बुद्धिमान लोग बड़े चाव से गाते और सुनते हैं। मणिमाणिक मुकुता छवि जैसी अहिगिर गज सिर सोहन तेसी। नप किरीट तरुणी तनु पाई लहिम सकल शोभा अधिकाई। मणिमाणिक और मोती की जैसी सुंदर छवि है, वह सांप पर्वत और हाथी के मस्तक पर वैसी शोभा नहीं पाती। राजा के मुकुट और नवयुवती स्त्री के शरीर को पाकर ही ये सब अधिक शोभा को प्राप्त होते हैं। तेस हिम सु कवि कवित बुद्ध कहहिम उपजहिम अनत अनत छवि लहिम भक्ति हेतु विधि भवन बिहाई सुमिरत सारद आवत धाई। इसी तरह बुद्धिमान लोग कहते हैं कि सुकवि की कविता भी उत्पन्न और कही होती और शोभा यत्रंत कही पाती है। अर्थात कवि की वाणी से उत्पन्न हुई कविता वहाँ शोभा पाती है जहाँ उसका विचार प्रचार और उसमें कथित आदर्श का ग्रहण और अनुसरण होता है। कवि के स्मरण करते ही उसकी भक्ति के कारण सरस्वती जी ब्रह्मलोक को छोड़कर दौड़ी आती है। रामचरित सर बिनु कन्हवाई सो श्रम जाय न कोटि उपाई। कवि कोबित अस हृदय विचारी गावहिम हरि जस कलिमल हारी। सरस्वती जी की दौड़ी आने की वह थकावट रामचरित रूपी सरोवर में उन्हें नहलाए बिना दूसरे करोड़ों उपायों से भी दूर नहीं होती। कवि और पंडित अपने हृदय से ऐसा विचार कर कलियुग के पापों को हरने वाले श्री हरि के यश को ही गान करते हैं। कृहे प्राकृत जन गुण जागा सिर दुनि गिरा जगत पचिताना। हृदय सिंधुमति सीप समाना स्वाति शारदा कहहिम सुजाना। संसारी मनुष्यों का गुणगान करने से सरस्वती जी सिर दुन कर पछताने लगती हैं कि मैं क्या इसके बुलाने पर आई। बुद्धिमान लोग हृदय को समुद्र, बुद्धि को सीप और सरस्वती को स्वाति नक्षत्र के समान कहते हैं। जो बरसई बरी बारी विचारू कोहिम काबिल मुक्तामति चारू। इसमें यदि श्रेष्ठ विचार रूपी जल बरसता है तो मुक्तामणि के समान सुंदर कविता होती है। जुगति वेद पुनि पोहिम रामचरित बरताग
पहिरहिम सज्जन विमल उर शोभा अति अनुराग। उन कविता रूपी मुक्ता मणियों को युक्त से वेद कर फिर श्री रामचरित्र रूपी सुंदर तागे में पिरोकर सज्जन लोग अपने निर्मल हृदय में धारण करते हैं, जिससे अत्यंत अनुराग रूपी शोभा होती है। वे अत्यंतिक प्रेम को प्राप्त होते हैं। जे जन्मे कली काल कराला कर्तब बायस बेस मराला चलत कुपंत वेद बग छाड़े कपट कलेवर कलिमल भाड़े। जो कराल कलयुग में जन्मे हैं, जिनकी करनी कोवे के समान है और जो से वेश हंस का सा है, जो वेद मार्ग को छोड़कर कुमार्ग पर चलते हैं, जो कपटी की मूर्ति और कलयुग के पापों के भांडे हैं,